नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रॉफिट स्टडी में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट सेल ईस्टर्न रेलवे की तरफ से। आप सभी को पता है कि स्पोर्ट्स एंड गाइड का यहाँ पे नोटिफिकेशन आया था भर्ती के रिगार्डिंग, जिसमें आपको ज़्यादा तो नहीं बोल सकते हैं, 8 से 10 वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिला था। आई थिंक टोटल यहाँ पे 11 वैकेंसी पर आपका नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था, जिसमें स्पोर्ट्स एंड गाइड के डिफरेंट आपके स्पोर्ट्स से यहाँ पे नोटिफिकेशन मतलब आवेदन मांगे गए थे। तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे प्रोविजनल सेलेक्टेड कैंडिडेट का लिस्ट जो है वो जारी कर दिया गया है रेलवे रिक्रूटमेंट सेल ईस्टर्न रेलवे की तरफ से। तो आज की इस वीडियो में हम इसी सिलसिले पर बात करने वाले हैं। तो इसका अगर मेरिट लिस्ट आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो रेलवे रिक्रूटमेंट सेल ईस्टर्न रेलवे का ऑफिशियल साइट पे आने के बाद आपको नोटिस बोर्ड पे चले जाना है। नोटिस बोर्ड पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने सेम टू सेम आप सभी जानते हैं कि ऐसा इंटरफेस आपको शो होगा। जब आप स्क्रॉल करके नीचे बढ़ोगे तो यहाँ पे आपको देखिए देखने मिलेगा कि नोटिस रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन टू एलिजिबल कैंडिडेट फॉर स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट ओपन मार्केट एडवर्टाइजमेंट जिसको बोला जाता है। सेशन आपका 22-23 अलॉन्ग विथ लिस्ट ऑफ एलिजिबल कैंडिडेट। और देखिए नोटिस फॉर एलिजिबल स्पोर्ट्स कोटा 22-23 के तहत ओपन मार्केट के तहत आपका जो भी एलिजिबल जितने भी कैंडिडेट थे उनका जो यहाँ पे लिस्ट है वो जारी कर दिया गया है। तो चलिए लिस्ट को देखने के लिए सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, बस ये जो आपको लिंक दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना और आपके फ़ोन में फाइनली जो है इसका मेरिट लिस्ट जो है डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए सीधे फाइनली मेरिट लिस्ट को विजिट करते हैं और देखते हैं कि कितने कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। अगर आप भी स्पोर्ट्स कोटा के तहत आवेदन किए होंगे तो जरूर एक बार आप लिस्ट में नाम मिला लीजिए। अगर आपका नाम होगा तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन आपको। हमें कॉमेंट बॉक्स में अपना नाम जरूर बताइएगा। और सबसे आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं कि WCR का अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि इसका लास्ट डेट 17 दिसंबर के आसपास देखने को मिल रहा है। और बात करें कि स्पोर्ट्स कोटा में वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जो या तो 10th प्लस NSC का सर्टिफिकेट है। NSC का मतलब होता है नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट, या फिर आपने 10th के बाद ITI किया है, चाहे जो भी रिस्पेक्टिव ट्रेड हो आपका। और इसके साथ साथ आपको रिस्पेक्टिव ट्रेड में स्पोर्ट्स कोटा का सर्टिफिकेट मांगा जाता है। वो आपका स्टेट लेवल का भी हो सकता है और आपका नेशनल लेवल का भी हो सकता है। तो जो भी आपके पास सर्टिफिकेट होता है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो। और भी आपके आने वाले दिनों में रेलवे के सारे डिवीजन जोन से स्पोर्ट्स कोटा का रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगा। तो जैसे ही इसका रिक्वायरमेंट आएगा हम आपको जरूर से वीडियो के माध्यम से अपडेट कर देंगे। चलिए मेरिट लिस्ट पे चलते हैं। देखिए फाइनली हम आ गए हैं इसके प्रोविजनली एलिजिबल कैंडिडेट के जो मेरिट लिस्ट है उस पर आ गए हैं। और फाइनली स्क्रॉल करके जब नीचे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए क्रिकेट वोमेन कैटेगरी से यहाँ पे 2 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया। यहाँ पे नाम देख सकते हो सोनाली और सिप्रागिरी करके यहाँ पे नाम आपको देखने को मिलता है। और पोस्ट कोड आपका 02 यहाँ पे सेलेक्ट है। जो आपका सेलेक्टेड हुए हैं क्रिकेट और क्रिकेट यहाँ पे स्पोर्ट्स के तहत आपको सिलेक्शन किया गया है और स्टेटस देख सकते हो एलिजिबल हैं दोनों कोई। चलिए नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखते हैं तो वॉलीबॉल सेम आपका वोमेन कैटेगरी से 1 कैंडिडेट को सेलेक्टेड किया गया है। अगर वहीं बात करते हैं हॉकी मेन से तो इसमें आपको 4 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, जिसमें आपका पंकज, वासुदेव, संजय पासवान, अंकुर तलवार। तो ये टोटल यहाँ पे 4 कैंडिडेट को हॉकी मैन की तरफ से सेलेक्टेड किया गया है, जो चारों यहाँ पे स्टेटस में एलिजिबल यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा। चलिए और अगर बात करते हैं तो नेक्स्ट आपका बॉक्सिंग में मैन की तरफ से सिर्फ 1 कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। वहीं अगर वोमेन से बात करेंगे तो वेट लिफ्टिंग में आपका एक वोमेन कैटेगरी में 1 कैंडिडेट को सेलेक्टेड किया गया है। चलिए नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखते हैं तो नेक्स्ट आपका बस इतना ही कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया। टोटल कितने कैंडिडेट सेलेक्टेड है तो देख लीजिए, वेट लिफ्टिंग में 1, बॉक्सिंग में 1, 2 हो गया और 4 इधर हो गया, 6, 7, 7, 2, 9। तो 9 कैंडिडेट को यहाँ पे सेलेक्टेड किया गया है। अगर आपका भी नाम है तो बहुत बहुत आपको बधाई। चलिए इसका नेक्स्ट प्रोसेस को फटाफट करके कंप्लीट करिए। बाकी जो भी हम रेलवे का अप्रेंटिसशिप का या फिर स्पोर्ट्स कोटा का भर्ती आता है हम उसका टाइम टू टाइम आपको अपडेट करते रहते हैं। देखिए हमने सोचा है कि आने वाले टाइम में आपको रेलवे का जो परमानेंट वैकेंसी आता है, जैसे NTPC हो गया, ALP हो गया, ग्रुप डी हो गया, RPF SI कांस्टेबल हो गया, तो जो भी इसका अपडेट आया हम सारा का सारा वीडियो आपको प्रोवाइड करें। मतलब रेलवे का A to Z हम इंफॉर्मेशन आपके लिए आने वाले टाइम में प्लानिंग चल रहा है। आने वाले टाइम में आपको रेलवे से जुड़ी हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी खबर हमारे द्वारा कवर किया जाएगा। तो चलिए चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दिया तब मिलेगा आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।